कितनी गंदी मिक्सी है, देखो कस्टमर, देखो कितनी गंदगी लग रही है, कस्टमर वगैरह साफ़ नहीं करते। देखो ये मिक्सी है कितनी गंदी है, देखो तार भी देखो, रिक्स समय वाला रिक्स का काम, देखो भाई रिक्स का काम, तार पे टेप मारा, बाई चांस कट रहा हो, करंट लग जाए तो ये कट रहा तार, ये देखो टेप हट रही है, ये लग रहा है, ये तार कट रहा है, देखो खुद देखो भाई। आज मेरी आईडी फेसबुक की आईडी मेरी किसी ने हैक कर ली थी, मैंने फिर कंप्लेंट डाली, जब हुई है मेरी आईडी सही। बहुत पता ना कि बहुत जने मेरी आईडी मेरे हैक कर ली, मुझे दिक्कत आ गई आईडी पे। से भी कंडीशन दिखा देता हूँ, ये देखो अंदर से कितनी, तो भाई कस्टमर सफा नहीं कर पाएगा, मैं सफा करूँगा, कितनी कंडीशन देखो कितनी गंदी हो रही है। और इसकी लीड की कमी है, लीड चेंज कर